हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ ग्रिल। मैं नेहा आनंद लेकर आई हूं बॉलीवुड की ताज़ा खबर। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। बॉलीवुड अभिनेत्री कैटरीना कैफ का जन्मदिन है। वह 36 साल की हो चुकी हैं। कैटरीना का जन्म हांगकांग में हुआ था। हवाई और इंग्लैंड में वह पली बड़ी और लंदन में उनकी मॉडलिंग की शुरुआत हुई। अब भारत में वो बॉलीवुड की टॉप अभिनेत्रियों में से एक है। जैसा कि आप जानते हैं कि कैटरीना कैफ अच्छे से हिंदी नहीं बोल पाती हैं, लेकिन आपको हैरानी होगी कि उन्होंने हिंदी, तेलुगु, मलयालम जैसी भाषाओं में कई फिल्में की हैं। जी हाँ, कैटरीना कैफ सिर्फ दिखने में ही सुंदर नहीं है, बल्कि टैलेंट के मामले में भी काफ़ी स्मार्ट हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कैटरीना कैफ से जुड़ी ऐसी 15 बातें जो शायद ही आपको पता हो। हांगकांग में 1983 को कैटरीना कैफ का जन्म हुआ था और उनका पूरा नाम कैटरीना टर्कॉइट है। कैटरीना की स्कूलिंग घर में ही हुई है। उन्होंने स्कूल में पढ़ाई नहीं की। कैटरीना के पिता उनकी मां के साथ नहीं रहते हैं, इसलिए उनकी मां ने ही उनकी परवरिश की है। कैटरीना की 6 बहन और एक भाई भी है। कैटरीना के पिता कश्मीरी मूल के थे और उनकी मां ब्रिटेन की रहने वाली हैं। 2003 में कैटरीना कैफ ने बॉलीवुड की पहली फिल्म की थी जिसका नाम था बूम। इस फिल्म में उनके साथ बॉलीवुड के मशहूर अभिनेता अमिताभ बच्चन भी थे। सुनने में आया है कि उनकी पहली फिल्म बूम की प्रोड्यूसर आयशा श्रॉफ ने उनका नाम कैटरीना टर्कॉइट से कैटरीना कैफ कर दिया था। उनका मानना था कि वो भारत के हिसाब से बोलने में आसान शब्द है। पहले उनका नाम कैटरीना काजी किया जाना था, लेकिन बाद में यह नाम कैटरीना कैफ कर दिया गया। 2004 में कैटरीना कैफ को तेलुगु फिल्म मलीश्वरी ऑफर हुई थी, जिसके लिए उन्हें 75 लाख रुपए दिए गए थे। माना जा रहा है कि यह उस वक्त के हिसाब से साउथ सिनेमा की सबसे ज़्यादा फीस थी। कैटरीना ने अपने करियर की शुरुआत लंदन में की थी। वो वहाँ मॉडलिंग किया करती थी और एक लंदन फैशन वीक के एक फैशन शो करने के बाद से उन्हें बॉलीवुड में मौका मिला। फिल्म मेकर कैजाद गुस्ताद ने वहाँ कैटरीना को पहली बार देखा था और उन्हें देखते ही बूम के लिए ऑफर किया। कैटरीना धर्म व पूजा पाठ में भी काफ़ी विश्वास रखती हैं। अपनी कोई भी फिल्म आने से पहले वो सिद्धिविनायक मंदिर, मुंबई के माउंट मैरी चर्च और अजमेर की दरगाह शरीफ ज़रूर जाती हैं। कैटरीना दिल की भी बहुत नेक इंसान हैं। उन्होंने कई बार डोनेशन के लिए फ्री में काम किया है और अपनी फ़ीस भी डोनेशन में दी है। सूत्रों के मुताबिक कैटरीना कैफ के पास इंग्लैंड में अच्छी प्रॉपर्टी है, लेकिन फिर भी वो भारत में किसी किराए के घर में रहती हैं। इतने साल भारत में काम करने के बाद भी उनके पास यहाँ की नागरिकता नहीं है और वो वीज़ा के आधार पर भारत में रहकर काम कर रही हैं। आपको बता दें कि उनकी पहली फिल्म एक बी ग्रेड फिल्म थी और उसके फ्लॉप होने के बाद उनकी काफ़ी आलोचना भी हुई थी। भले ही सलमान के साथ कैटरीना की जोड़ी फेमस हुई हो, लेकिन उन्होंने सबसे ज़्यादा अक्षय कुमार के साथ फिल्मों में काम किया है। शायद ही आपको पता हो, लेकिन कैटरीना को अभी तक लगभग 25 अवार्ड मिल चुके हैं। तो ये थी कैटरीना कैफ से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें। अब मुझे यानी नेहा आनंद को दीजिए इजाज़त। ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।